हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन। मेरा नाम मोनिका है और मैं हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट मंडी की रहने वाली हूँ। जो हमारे गांव का नाम है बड़ियाल है। तो हमारे गांव में 15 दिन पहले बाढ़ आ गई थी। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया है कि जो हमारे घर के ऊपर गांव में ना लगातार 3 बादल फटे थे और इस कारण जो है मलबा ही मलबा हो गया हमारी चारों साइड। तो हमारा बहुत भारी नुकसान हुआ है। तो प्लीज़ गाइस मुझे सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।